बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन, जैसा कि आज हमारा मौजू है खांसी और काली खांसी, इसके लिए आज हम इसकी बात करेंगे, इसकी अलामात बताएंगे और साथ में एक घरेलू नुस्खा भी आपको बताएंगे जो बहुत आसान होगा, जो आप अपने घर पे आसानी के साथ बना सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, नुस्खा बताने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज को लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों तक मैसेज पहुंचाएं। अभी आप नुस्खा नोट कीजिएगा। पहले तो ये है कि खांसी की अलामात क्या हैं। खांसी में अक्सर जो है बाज़ दफ़ा खांसते चेहरा नीला हो जाता है और इतनी शिद्दत होती है कि बलगम जमा हुआ होता है, वो निकलता नहीं है और बाज़ दफ़ा खांसी के दौरान सीटी सी बजने शुरू हो जाती है, जो सांस उखड़ता है। और इसके लिए ये बेहतरीन नुस्खा है जो बहुत आसान और घरेलू है। आपको ये नुस्खा है असलुस सौस, इसको उर्दू में मिठी काठी सिंधी में कहते हैं और मुलट्ठी उर्दू में कहा जाता है और अरबी ज़बान में इसको असलुस सौस कहा जाता है। ये 50 ग्राम और ये सौंफ है, बादियान, जिसको तिब्बी ज़बान में बादियान कहा जाता है। आम हमसे बोलते हैं सौंफ, आम ज़बान में इसको सौंफ कहा जाता है। ये साफ़ सुथरे और इसको अच्छी तरह छान के इसका कचरा वगैरह हुआ होता है वो निकाल के इन दोनों चीज़ों को, मुलट्ठी को और सौंफ को, दोनों को मिलाकर आप कूट लें। कूट के इसका सफ़ू बना लें और सफ़ू जो इस तरह बनेगा, ये इस तरह ये सफ़ू इसका बनाया हुआ है। ये आधा चम्मच सुबह खाना खाने के बाद पानी के साथ इस्तेमाल करना है और रात को आधा चम्मच जो है वो रात का खाना खाने के बाद आधा चम्मच रात को इस्तेमाल करना है। ये 2 टाइम इस्तेमाल करना है, सुबह और रात को। आधा चम्मच सुबह को, आधा चम्मच रात को। तो ये आप मुस्तकिल इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह एक हफ्ते के अंदर आपकी जो खांसी होगी वो ठीक हो जाएगी। जो बलगम नहीं निकलता होगा वो भी निकलना शुरू हो जाएगा। जो सीटी बजती है खांसी में, काली खांसी में, वो भी इंशाअल्लाह इससे ठीक हो जाएगा। और बाज़ लोगों को खांसी से पहले फ्लू होता है, नज़ला होता है, और नज़ले के लिए भी ये बेहतरीन नुस्खा है। आप ये घर में तैयार करके बना सकते हैं। नुस्खे तो बहुत कुछ हैं, मगर क्या है कि हम कोशिश यही करते हैं कि आप लोगों को वो नुस्खा बताएं जो आप अपने घर में बना सकें। बाकी तो हमारे पास तो हज़ारों नुस्खे हैं, हर किस्म के नुस्खे हैं, माजून भी हैं, अर्कियात भी हैं, सफ़ू भी हैं, टेबलेट गोलियां भी हैं, वो बहुत नुस्खे हैं। मगर हम कोशिश यही करते हैं कि आप लोगों को ऐसा नुस्खा बताएं जो आपके घर में चीज़ें मौजूद हों। आप अपने घर में वक्त के साथ, अगर आप डॉक्टर के पास, हकीम के पास नहीं जा सकते, तो घर में आप इसको बना के इस्तेमाल कर सकें। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे गुजारिश है कि आप मेरा जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें, दूसरों को भी बताएं और आपको अगर फ़ायदा पड़े तो इंशाअल्लाह हमें अपनी दुआओं में आप याद रखिएगा। बिस्मिल्लाह।